बेटे को लेकर निकले। शैतान ने समझा कि इससे नाजुक मरहला इस खानदान पे नहीं आ सकता। हजरत हाजरा के पास पहुंचा। पता है शहजादे किधर गए? कहा उनके बाप ले गए हैं दोस्त से मुलाकात करवाने के लिए। कहा नहीं, वो उनको ज़बह करना चाहते हैं। कहा सोच के बात कर, वो बाप है ज़बह करेगा? कभी बाप भी बेटे को ज़बह करता? कहा वो अल्लाह का हुक्म समझते हैं। हजरत हाजरा ने कहा जालिम तू कहीं शैतान तो नहीं? अगर रब का हुक्म है, मेरी गोद में एक इस्माइल है, काश 1000 इस्माइल होता। इस्माइल अलैहिस्सलाम के पास शैतान पहुंचता। इस्माइल पता है तेरे बाप तुम्हें किधर ले जा रहे? कहा कि किधर? कहा कि वो ज़बह करने ले जा रहे। कहा तुम सोच के बात करो। कहा अल्लाह का हुक्म समझते हैं। कहा अच्छा? कहा हाँ। कहा इस्माइल के वजूद में एक जान है, काश मेरे एक एक बाल में जान होती, राह खुदा में कुर्बान कर देता। इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास शैतान पहुंच